छोटे इसका फिर मीटर की स्क्रीन आगे बीच में चली जाती थी। तो हमने काफ़ी कुछ चीज़ें चेक करने के बाद इसका जो चार्जिंग है देखो 14 से 14.5 तक जाना चाहिए, तो ये बंद भी हो जाती है साथ के साथ ही। ठीक है, इसका आरपीएम इसके जो चार्जिंग है जा रही है 18 से 20 के आसपास लगभग, ये ऐसे कर रही है। तो इसका चार्जर हो गया ख़राब। हमने चेक किया था, हमने भी काफ़ी चीज़ें चेक करने के बाद जब हमें पता लगा कि इसका चार्जर ख़राब है, क्योंकि हमने काफ़ी चीज़ें चेक करी तो सोल्यूशन नहीं निकला। कंपनी ने बोला इसकी टोटल बॉडी चेंज होएगी, पर टोटल बॉडी कभी भी इतनी जल्दी चेंज नहीं होती है। एक बार कोई चांस हो जाता तो बात अलग है, और गाड़ी चली हुई सिर्फ 34,000 किलोमीटर, तो कभी भी इतना चांस नहीं होता है। तो फिर भी अपाची 160 भी है, इनकी इतनी जल्दी ख़राब नहीं होती है टोटल बॉडी। स्प्लेंडर वगैरह की हो जाती है। और इसका हम अब चार्जर चेंज करेंगे। इसका चार्जर लेके आए थे हम, ये देख सकते हो। ठीक है, ओरिजिनल है,